Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nita Nanda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charana Dayam Gopijana Samayuktam Binda Vanam Manuharam Bancha kalpataru shaki basanda vivacha Pasitanam pavone bhavishna bibhyo namo namaha Mokam karoti vachalam pangum langhet grim Jatki patam hangbandi parma nandumadu Bindavi pulside paipiavi keshva saja Krishna Bhakti Pada Devi Satya Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranjaiva Narottama Devim Sarasvati Vyasam Tato Jayo Dhira Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauri Patrasya Prakasane Cha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Garanya Dhayam Dhayam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virunchanutam Saranya Vetatiham Panatabal Bhavad Dibhutam Bande Mahapurushate Charna Yat Pada Pallavana Kachanda Mani Chatai Vispurji Tukamapilabhavadu Swadarshi Purna Nuragura Sasagara Saramurti Saradhikamai Kada Kipam Karosi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Vadadhar Sivasadihi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Vinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Ajanulumita bhujo kanuka buddhato Sankirtanai kapitaro kamala yatakshu Visham baro vijavaro yugodhar vapalo Bande jagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujo kanuka bodhato Sankirtanai kapitaro kamala yataksho Visham varo vijavaro jugadharma palo Bande jagat priyakaro Karuna Vataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pada Pankajam Sura Surair Vandito Diparupa Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam
Narayano Priyamanangamada Paharam Varanasi Sipurapati Hajavi Shanatham Vagi Sajushu Vadane Lakshmi Jasacha Vakshashi Yasasti Hide Sambi Vam Shingamahamaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Mahat Sevam Daro Mahu Vimukte Tomo Stomo Daram Jasitam Sangi Sangam Mahantaste Samachitta Prasanta Vimannabha Srihido Sado Bhoje Mahasevam Daro Mahu Vimukte Stomo Daram Jasitam Sangi Sangam Mahantaste Samachitta Prasanta Vimannabha Srihido Sado Bhoje Gauriya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jagar Bhopa, Paramahansa Jagat Guruji ne bataye, Satsanga ka matlab hai, Asatsanga tyag karna. Asatsanga tyag ee Vaishnava Achar. Vaishnava Achar mein, sabse bada ye pehla kadam hai. Asatsanga tyag ee Vaishnava Achar. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jagar Bhopa, Paramahansa Jagat Guruji ne bataye, ya satsanga ka matlab hai, asatsanga tyag karna. Asatsanga ka andar bahut sare vichar aata hai. Shukshma roop mein asatsanga hota hai, sthula roop mein hota hai, manasik roop mein bhi asatsanga hota hai. और स्थूल रूप में भी असत्संग होता है विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग करना और गुरुचरण आश्रय करने का बारे में पिछले दो दिन से चर्चा हो रहा है विष्णु वैष्णव निंदा ये नाम अपराध का अंदर में गिनती में आता है ये बड़ा भयंकर है और असत्संग बोलने से योशिष संग ये आता है असत संग और जोशी संग का संग जोशी संगी का संग डायरेक्टली जोशी संग डायरेक्टली जो जोशी संग है जोशित मतलब आदमी समझता है कि जोशित मतलब सिर्फ श्री संग यह नहीं जोशी संग का मतलब है जो चीज में मेरा भोगने का वासना है वो चीज मेरे लिए जोशित बन जाता है मेरे लिए जोशित बन जाता है ये जो चीज मेरा जिंदगी में भोग का समान बन गया वो जोशित है जोशित संग लाभ पूजा प्रतिष्ठा लेकर सब कुछ माताजियों के लिए पुरुष जोशित हो जाएगा जोशित पुरुषों के लिए माताजी जोशित हो अगर आकर्षण है तो ऐसे विचार किया जाए तो चैतन्य चैतन्य का विचार ये है चैतन्य चैतन्य का ये विचार आता है जोशित संगो और जोशित संगी का संगो जोशित संगो जो करता है उसका संग करना ये भी डेंजरस है ये भयंकर है और कृष्णा भक्तो आर कृष्ण अभक्तो कृष्ण का जो भक्तो नहीं है कृष्ण का जो भक्तो नहीं है ये असत्संग है और विष्णु वैष्णव निंदाकारी जो है
इसका संग करना भी असत्संग है, सारे असत्संग का अंदर गिनती किया जाएगा। मानसिक रूप से, स्थूल रूप से, किसी भी हालत से हो, जो श्लोक देके शुरुआत किया था उस श्रीमद् भागवत जी महापुराण का पांचवा स्कंद का श्लोक है, यहाँ बताया गया महत सेवा जो है ये मुक्ति का दार बन जाता है। महत सेवा दार माहू भूमिते, महत सेवा मुक्ति का दार बन जाता है, और तमो का दार महत सेवा मुक्ति का दार बन जाता है, और जोशी संग तमो का दार खोल देता है, उन्मोचित कर देता है। असत्संग त्याग ए वैष्णव आचार, असत्संग नहीं त्याग करने से कभी भी भजन में कुछ नहीं हो सकता। इसका बारे में तत्तत्कर्म प्रवर्तन प्रवर्तनम, इसका बारे में चर्चा हो रहा है पिछले कई दिनों से, और प्रभुपाद जी कह रहे हैं कृष्ण भक्तों का संग छोड़कर, प्रभुपाद कह रहे हैं कृष्ण भक्तों का संग छोड़कर दूसरा किसी का संग नहीं करना चाहिए। कृष्ण भक्तों का संग करना चाहिए इसका मतलब ये नहीं, कोई अगर पूछे क्या राम भक्तों का संग नहीं करे, प्रभुपाद कह रहे हैं कि देखो कृष्ण बोलने से कृष्ण का अंदर में विष्णु राम सब आ जाएगा। तो कहने का मतलब है कृष्ण भक्त संग करने से सबसे ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगा, क्योंकि कृष्ण का साथी पंचो जो मुख्य रस और बाकी जो गौण रस है, सप्त गौण रस सारे ये एक साथ भगवान श्री कृष्ण का साथी एक्सचेंज विनिमय भगवान श्री कृष्ण का साथी होता है। बाकी जो अवतार हैं राम निशिंगो बराहो इन लोगों के साथ इतना सारे रसों का एक्सचेंज विनिमय आदान प्रदान नहीं हो सकता है। प्रभुपाद इसीलिए कह रहे हैं कृष्ण भक्तों का संगो छोड़कर दूसरा किसी का संग करना उचित नहीं। कृष्ण भक्तों का संग ही सबसे ज्यादा फायदादायक है, मंगलदायक है, उपादेय है, टेस्टफुल और नित्य है। दुसंग के द्वारा अर्थात कृष्ण छोड़कर दूसरा वस्तु और व्यक्ति का संग के द्वारा हमारा अकल्याण अमंगल होता है जिंदगी में। इसीलिए जिसका साथ कृष्ण का कोई संबंध नहीं है, भगवान श्री कृष्ण और भगवान श्री कृष्ण का संबंधित कोई वस्तु का व्यक्ति का साथ संग करना ठीक है। कृष्ण का साथ कोई संबंध नहीं है ऐसा चीज जो है कृष्ण भक्ति नहीं है। ऐसा कोई विषय का आदर करना बिल्कुल उचित नहीं है। प्रभुपाद किसी व्यक्ति को पूछ रहा है, क्योंकि ये व्यक्ति प्रभुपाद जी को पूछ रहा है किसका संग करना चाहिए, प्रभुपाद इनके सामने उत्तर दे रहा है, कह रहे हैं इतना हरि कथा सुनने का बाद भी आपका सांसारिक आसक्ति नहीं जा रहा है, मैं हैरान हूँ। प्रभुपाद कह रहे हैं इतना हरि कथा सुनने का बावजूद आप संसार में आसक्ति काट नहीं सकते और सांसारिक विषयों को ही आप ज़्यादा अमल करते हैं, ज़्यादा ध्यान देते हो, बहुमानन करते हो। प्रभुपाद कह रहे हैं मैं हैरान हूँ, विस्मित हूँ,
आश्चर्य हूं यदि ये बड़ा दुर्भाग्य की परिचय है, ये बड़ा दुर्भाग्य की परिचय है। दुसंगो रहने से कृष्ण भजन होता नहीं, कृष्ण लाभ संभव नहीं। दुसंगो छोड़कर सत्संग करने से वरण अपनाने से, दुसंग छोड़कर सत्संग अपनाने से वरण करने से भक्ति लाभ होता है। ये बात हर वक्त याद रखना। पोपा कह रहे हैं किसी विषय को भगवान का साथ संबंधित करने से, कृष्ण संबंधित करने से जीवों का कोई नुकसान नहीं होता। ये संस, ये समाज संसार, ये गृहस्थी, मेरा पत्नी, पिता माता, भाई बंधु, बच्चा, सब कृष्ण का सेवा का समान है। ये तमाम जगत जगदीश्वर का सेवा का उपकरण है, आइटम। ये जगत, तमाम जगत और जगत में जितना सारे वस्तु है, कुछ भी है, तमाम जगदीश्वर जगन्नाथ का सेवा का उपकरण है, आइटम है। किंतु हरि संबंधी वस्तु को अपना भोग का समान समझने से उल्टा हो जाएगा, भयंकर मुसीबत आ पड़ेगा। इससे बढ़कर भयंकर कुछ नहीं है, सबसे भयंकर ये है। ज्यादातर आदमी कृष्ण भजन का नाम पे माया का सेवा में लगे हुए हैं। ज्यादातर आदमी का ये भावना है, मैं भी कृष्ण भजन कर रहा हूं, लेकिन वो बात कह रहे हैं ये लोग माया का भजन कर रहा है, कृष्ण का भजन नहीं है। तो बात एक उदाहरण देते थे, कहां कृष्ण भजन है और कहां मेरा ये दूषित दुर्गम दूषित सांसारिक चिंतन मनन, ये कहां है और कहां कृष्ण भजन है, कैसे तुलना किया जाए। तो बात एक उदाहरण देते थे, दो गोलीखोर, गोलीखोर जानते हो, वो टबाक कुछ नशे का चीज है, आंख चाहिए, चिलम जैसे पीता है उस टाइप का ही है, दूसरा कुछ। नदी का इस पार दो गोलीखोर बैठा हुआ है और एक दूसरे को कहता है कि गोली लाया है, अब नशा छूट रहा है, नशा करना पड़ेगा। आंख कहाँ है, आग लाने में भूल गया, आग लाने में भूल गया। तो ये जो गोलीखोर तो है नशे नशेबाज, वो कह रहे हैं कि तेरा अकल नहीं है, ये देख आग है, आग उस पार है, नदी का उस पार। वो बोले देख आग ले ले यहाँ से, आग ले ले यहाँ से, क्योंकि उसमें एक कोल जैसा चीज है, उसको जलाने से फिर उसका साथ नशा करना संभव है, क्योंकि वो भूल गया, दिया सलाई आदि सब भूल गया। अब नदी का उस पर आंख है, नशे में आकर बुला दे का आंख ले रहा है, बहुत समय बीत गया, नशा छूट रहा है, क्या कर रहा है तू, ऐसे थोड़ी होता है, दे मेरे को, बोल के वो थोड़ा आगे हाथ को बढ़ाया। वो बात कह रहे हैं ये गोलीखोरों का जो मामला है, एक गोलीखोरों का जो भाव है, ऐसा किस्म का भाव है, कुर्मी ज्ञानी आदि जो है, जो लोग भक्ति का नाम पे कुछ और कर रहा है और सोच रहा है कि भक्ति हो रहा है। वो बात कह रहे हैं कि दुख की विषय है, दुख की विषय है गोलीखोर, दुख के विषय है ये गोलीखोर, जैसे नदी का उस पार से आग मिलने का आशा रखते हुए समय का बर्बाद कर रहा है, ऐसे ही हर आदमी ऐसा कर रहा है।
हर आदमी ऐसा ही कर रहा है, समय खराब कर रहा है, ऐसे हरिभजन नहीं होता। हरिभजन करने के लिए डेडिकेशन चाहिए, गुरु वैष्णव के चरण में जो शुद्ध गुरु है, सब कुछ हमने कुछ नहीं दे पाया, क्या दे पाया बोलो, हम क्या दे पाया गुरु वैष्णव को, क्या दे पाया जो मैं आशा रख सकता कि भजन हो जाएगा मेरा जिंदगी में। पहला वाला जो गुली खोर है, जो हाथ को आगे बढ़ाकर आग लगाने का, आग लेने का कोशिश किए, एक कुकर्मी का आदर्श। और दूसरा गुली खोर जो थोड़ा आगे हाथ बढ़ा के, ऐसा थोड़ी होता है, ऐसा करो ना बोल के जो आगे बढ़ाया, और निर्विशेष ज्ञानी का आदर्श है। ये लोग जहां बैठा है वहां ही बैठे रहेगा, वो लोग जहां बैठा है वहां ही बैठे रहेगा, कोई प्रोग्रेस का कोई संभावना नहीं है। क्योंकि एक बड़ा नदी है, ये जो नदी का साथ बिरजा, ये नदी जो है, ये जो प्रभुपाद के नदी का उस पार आग दिख रहा है, ये नदी का साथ प्रभुपाद तुलना किया, ये बिरजा है। बिरजा नहीं पार करने से कभी भी अपराकृत जगत में हम जा नहीं सकते। बिरजा पार करने से पहले एक इम्पर्सनल ब्रह्म एपल्जेंस, एक निर्विशेष ज्योति दिखाई पड़ेगा। इसको पेनिट्रेट करने से सदाशिव का अलग, अद्वैत गोसाई का सदाशिव अलग, फिर ये वैकुंठ जगत का एरिया है। उसका बाद आप भगवान विष्णु तत्व का जितना सारे भक्त है, इलो के लिए एक एक वैकुंठ का प्रकोष्ठ है, वो भी विभू वस्तु है। और इसका बाद पेनिट्रेट करने से ऊपर जाओ, उसका बाद फिर भगवान श्री कृष्ण का विषय है। बहुत दूर की बात है। भगवान श्री कृष्ण मायातीत वस्तु, माया में रहकर हरि भजन करना संभव नहीं है। इसलिए पिछले कई दिनों से विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग और गुरु पदाश्रय के बारे में चर्चा की, काल चर्चा की, अखिल कृष्णार्थ अखिल चेष्टा, अर्थात कृष्ण भगवान के लिए ही कृष्णार्थ अखिल चेष्टितम, मतलब भगवान श्री कृष्ण का सेवा के लिए ही, कृष्ण के लिए ही सब चेष्टा करना, भगवान श्री कृष्ण के लिए ही अगर संसार भी करना है, ये भी भगवान श्री कृष्ण के लिए ही करना है। दूसरों की कुछ कारण, दूसरों कुछ चीज को सामने रखकर नहीं करना चाहिए, दूसरा मकसद नहीं होनी चाहिए। कल चर्चा हुआ था लौकिकी वैदिकी बापी या क्रिया क्रियते मुने हरि सेवानुकूलैव सा कार्या भक्तिमिच्छता, सा कार्या भक्तिमिच्छता। लौकिकी वैदिकी, लौकिक क्रियाकर्म और वैदिकी, लौकिकी वैदिकी कोई भी क्रियाकर्म करो, ये अगर कृष्ण भजन के लिए क्रियते मुने, लौकिकी वैदिकी बापी जा क्रिया क्रियते मुने हरि सेवा अनुकूलैव सा कार्य भक्तिमिच्छता, ये कृष्ण सेवा का अनुकूल के लिए ही करना है। इसका बड़ा बहुत सुंदर सूक्ष्म विचार है। कहाँ तक विचार करें, प्रभुपाद का विचार दो चार हम उदाहरण देके बताएं, तब का आपको समझ में आएगा। जैसे प्रभुपाद जी कहते थे, प्रभुपाद जी कहते थे
किसी का अगर आप प्रशंसा करोगे, वो अगर जड़ जगत का व्यक्ति है, भक्त नहीं है, या तो भक्तों का बेस लगाया है, तिलक माला संन्यास आचार्य, बट भक्त नहीं है। प्रभुपाद कहते थे किसी का प्रशंसा और निंदा नहीं करना। किसी का प्रशंसा और निंदा करोगे तो आपको गिरना पड़ेगा। पर स्वभाव कर्माणि न प्रशंसत न करहे। पर स्वभाव कर्माणि न प्रशंसत न करहे। प्रभुपाद कहते थे दूसरे का स्वभाव का निंदा या प्रशंसा नहीं करना। अब यह सवाल आता है कि महाराज प्रशंसा करने से क्या दिक्कत है, निंदा करने से लड़ाई है, ठीक है, मेरे प्रशंसा करना भी निषेध है। क्यों? क्योंकि जिस व्यक्ति का आप प्रशंसा करोगे ये तो भक्त नहीं है, ये मेटेरियल है, इसका गुणावली मेटेरियल है। आप जो चीज का आधार पर इसका प्रशंसा करोगे वो तो मेटेरियल है, तो आपको उसका प्रशंसा करने से भजन का नुकसान हो सकता है। नुकसान सिर्फ नहीं, पतन भी हो सकता है। नुकसान तो सामान्य बात है, पतन भी हो सकता है। तो पर स्वभाव कर्माणि न प्रशंसत न करहे। दूसरे का स्वभाव का निंदा या प्रशंसा नहीं करना, करने से आपका हर हालत में नुकसान होना है। बी केयरफुल, क्योंकि आपका उसका प्रशंसा करो या निंदा करने जाओ, यू विल हैव टू कंसेंट्रेट इन हिज बिहेवियर करेक्टर, लेकिन वो मैटर मेटेरियल है, तो आपका भजन से छुटकारा मिल सकता है, नुकसान हो सकता है। इसीलिए दूसरे का स्वभाव का निंदा व प्रशंसा करना जरूरी है, अगर जड़ वस्तु जड़ व्यक्ति है। लेकिन वैष्णव का प्रशंसा करना माना नहीं है, उल्टा वैष्णव का प्रशंसा करने से आपका भजन में मंगल हो सकता। आपका वैष्णव का वैष्णवेर गुणगान चैतन्य चैतन्य तो में है, वैष्णवेर गुणगान करीले जीवे त्राण। वैष्णव का गुणगान करो जीवों का परित्राण होता है। और जड़ जगत का आदमी का निंदा व प्रशंसा करो आपका बंधन की कारण बन जाए, बंधन हो जाएगा। जो प्रभुपाद जी ने ये उपदेश दिया, यही प्रभुपाद जी ने दूसरा जगह उपदेश दिया, अगर दूसरे का सम्मान करना, दूसरे का प्रशंसा करना अगर मेरा भजन का अनुकूल होता है तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। ध्यान दो बात, तो बड़ा चिंता का विषय है। पापा जी कह रहे हैं अगर दूसरे का प्रशंसा मेरा भजन में अनुकूल देता है तो ये प्रशंसा जरूरी है। आई बात समझ में? दूसरे का प्रशंसा अगर मेरा भजन में अनुकूल देता है तो करना जरूरी है। तत्त कर्म प्रवर्तनम। इसीलिए प्रभुपाद बड़े बड़े आदमी को धर्म सभा में बुलाते थे इच्छा करके। बुलाने से क्या होता है, ये लोग आएगा, थोड़ा सम्मान भी इसको मिलेगा, बाहरी विचार में देने के लिए तैयार है प्रभुपाद, और इसके द्वारा हमारा हरि भजन का अनुकूल है। क्यों? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी आए, इसको देखकर समाज का आदमी भी आएगा हरि कथा सुनने, और जो इम्पोर्टेंट आदमी आया है उसको प्रशंसा करने के लिए हमने बुलाया नहीं, लेकिन करना पड़ेगा। मकसद ये है, ये अगर इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी आए हरि कथा सुने, इसका मन में थोड़ा प्रभाव पड़े तो बाकी दुनिया का ऊपर भी थोड़ा अनुकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसीलिए भक्ति इतना अनुकूल है, अनुकूल विषय है। वो बात कहते थे दूसरे को अगर प्रतिष्ठा देने से मेरा भजन में अनुकूल होता है तो जरूर करेंगे।
यहां तक कि प्रभुपाद ऐसा भी बताया, ये लोग को थोड़ा प्रतिष्ठा नहीं देने से ये लोग हमारा सेवा करने नहीं देंगे, इसीलिए ये लोग को प्रतिष्ठा, जैसे कुत्ता को हैं, कुत्ता को या तो टाइगर को, लायन को एक मांस का टुकड़ा दे दो तो ये करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, प्रभुपाद कहते थे। इसको अगर थोड़ा जर प्रतिष्ठा नहीं दिया जाए तो सेवा में रुकावट हो सकता है, इसलिए दे दो, एक कुत्ता को मांस दे दो टुकड़ा, इसका हिस्सा दे दो, बस अब हम निश्चिंत होकर सेवा करेंगे। तो अनुकूल और प्रतिकूल जो विषय है, बड़ा गहरा विचार है, लौकिकी वैदिकी बापी जा क्रिया क्रियते मुने हरि सेवानुकूल वो सा कार्या भक्ति मिच्छता। भक्ति का अनुकूल दे दे अगर तो मैं करने के लिए तैयार हूं। इसलिए प्रभुपाद जी एक जगह बताया, आई कैन कम डाउन टू एनी लेवल फॉर द प्रीचिंग ऑफ चैतन्य वाणी, फॉर द प्रीचिंग ऑफ चैतन्य वाणी का प्रीचिंग के लिए, प्रचार के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं। तो जो भी है, एक दो उदाहरण के साथ हम समझाने का कोशिश किए, लौकिकी वैदिकी बापी जा क्रिया क्रियते मुने लौकिकी वैदिकी बापी या क्रिया क्रियते मुने हरि सेवानुकूल वो सा कार्या भक्ति मिच्छता। अगर भक्ति का अनुकूल है तो हम करेंगे, भक्ति का अगर अनुकूल है तो हम करेंगे। प्रभुपाद कहते थे अगर तुम्हारा उपवास, यूं समझो कि आज एकादशी है, एकादशी में निर्जला रखना जरूरी है, या तो एक आहार अनुकल्प का व्यवस्था है। वो बात कह रहे हैं अगर एकादशी का उपवास मेरा भजन में रुकावट पैदा करता है तो थोड़ा फल फूल पाके भगवान का अर्थात गुरु वैष्णव का, गुरु का सेवा, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है। अनुकूल प्रतिकूल, रामानुजाचार्य जी का एक सेवक है, इन्होंने गुरु जी का बिस्तारा करके, बिस्तारा को ऊपर थोड़ा लुटपुट लुटपुट करके फिर गुरु जी को बुलाते हैं, गुरु जी सोलो आप सो, किसी ने देख लिया और डांटा, ए ये तो भक्ति का प्रतिकूल है, गुरु जी का बिस्तारा में तू सोया क्यों, नरक हो जाएगा। मतलब नरक हो जाए तो ठीक है, लेकिन गुरुजी का कोई कष्ट हो तो मेरे को सहन नहीं होगा। गुरुजी बोला तुम सोते हो, बोला हाँ, क्यों सोते हो, तो जबकि तुम जानते हो कि गुरुजी का बिस्तरा में सोने से नरक मिलेगा, क्यों सोते हो, बोले गुरुजी मेरा नरक मिले तो कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा एक सेकेंड बिस्तरा में थोड़ा लुटपुट होकर देखता हूँ कि आपका कोई दिक्कत तो नहीं होगी, ये देख रहा हूं। गुरुजी बड़ा प्रसन्न हो गया, जैसे जैसे रामानुजाचार्य जी हैं, रामानुजाचार्य का गुरुजी गोष्ठो पूर्णो मना किया है, आप ये मंत्र किसी को नहीं देना, जबकि ये आके कम से कम 80 आदमी का साथ चिल्ला चिल्ला कर मंत्र बोल दिया, क्यों, ये भक्ति का अनुकूल। जब गुरुजी बड़ा गुस्से में आकर पूछा क्यों दिया, तुमको नरक मिलेगा, रामानुजाचार्य बोले ठीक है गुरुजी, मेरा नरक मिलने मेरा मापिक कोई मामूली सा आदमी, मेरा मापिक कोई मामूली से आदमी का नरक मिले, ये कौन सी नुकसान है, बाकी अगर मेरा नरक मिलने का, अगर मेरा नरक मिलने का बदले में इतना आदमी का मंगल हो जाए, भगवान का सेवक बन जाए लोग, तो मेरा नरकवास मंजूर है,
तो गुरुजी समझ गया इन्होंने गुरुजी का आदेश का पालन नहीं किया। बाहरी दृष्टि में गुरुजी आदेश किया नहीं देना, लेकिन किया है। क्यों? बल ये हरिसेवा का अनुकूल है, गुरुजी का नाम फैल जाए चारों ओर, भगवान का सेवा हो जाए, जीवों का उद्धार हो जाए। जैसे गौर किशोर दत्त बाबा जी महाराज जी ने बताया, हमार प्रभु कली कलीर ब्रह्मांड जावेन ना, कली का ब्रह्मांड में नहीं जाना, किसी को शिष्य नहीं करना और किसी का संग नहीं करना। प्रभुपाद बोला तीनों ही हमने माना है, पालन किया है गुरु जी का आदेश। एक तो है मैं कली का ब्रह्मांड में नहीं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ वैकुंठ का प्रांगण गौड़ीय मठ, वहाँ जा रहा हूँ हरिकथा बोलने के लिए, सुनने के लिए, कीर्तन करने के लिए। मैं किसी का संग नहीं करता हूँ। क्यों? मेरा गुरु जी जो मेरा गुरुपाद पद्म परमंश गुरु जी मेरा परमंश गुरुपाद पद्म मेरा परमंश गुरुपाद पद्म इतना ऊंचा संग दिया है मेरे को, मेरा परमंश गुरुपाद पद्म मेरे को इतना ऊंचा संग दिया है, इतना ऊंचा संग दिया है, तो इसके बाद मेरा कोई किसी का संग करने का इच्छा ही नहीं पैदा होती। मैं मेरे को इतना ऊंचा संग दिया है गुरुपाद पद्म परमंश गुरुपाद पद्म कि किसी का संग करने के लिए मेरा रुचि नहीं है, किसी का संग करने के मेरी रुचि नहीं है, संग कैसे करूं? मेरा गुरुजी इतना ऊंचा संग दिया है कि इसका बाद किसी का संग करने का कोई रुचि नहीं है मेरा अंदर में, तो मैं किसी का संग नहीं करता हूं। और शिष्य मैंने नहीं बनाया, शिष्य नहीं बनाया, गुरु बनाया सर। ये सारे मेरा गुरु वर्ग है, मेरा गौरंग सेवा गुरु सेवा में, मेरा गुरु सेवा गौरंग सेवा में ये लोग हाथ बटाने के लिए आया है, तो ये मेरा गुरु है, ये सब मैं शिष्य नहीं बनाया। क्यों? प्रभुपाद जी ने जो कुछ भी किया है सब भक्ति का अनुकूल विचार करके किया है। कलकत्ता में जाना सख्त माना है, लेकिन कलकत्ता में जाना अगर भक्ति का अनुकूल है तो कलकत्ता में जाने से गुरु आज्ञा का अवहेलन नहीं होता है, नहीं होता है। ये बड़ा सूक्ष्म विचार है। दूसरा तरफ से शास्त्रों का यह विचार है, किसी दुष्ट व्यक्ति बहुत अपराध किया, अन्याय किया, योषित संग किया, स्त्री संग के बहुत सारे, लेकिन फिर भी संन्यास बेच लेके पड़ा हुआ है। पहले हमारा बहुत स्नेह मिला, मैंने पालन किया इसको प्यार से, लेकिन बाद में मेरे को लात लगा के माया का आग में छलांग लगाया। किसी दिन ये आ गया कुछ चीज देने के लिए, मेरा उचित नहीं था इसको ग्रहण करे, नहीं करना उचित था, लेकिन मेरा स्नेह आ गया, मैं बोला ठीक है ले। उसका बाद मेरे को पनिशमेंट मिला, ठाकुर जी ने पनिशमेंट दिया। ये विचार ये है कि जो व्यक्ति वैष्णव अपराधी है, जोशी संघ है, बहुत सारे अपराध किए हैं, अगर इसको आदर करने जाओ, अगर लौकिक व्यवहार का अनुसार करने जाओ, दो शब्द कह दो और छोड़ दो ये अलग बात है, लेकिन अगर जरा सा भी प्रति विनिमय होने जाए तो उसमें आपको पनिशमेंट मिलेगा ही मिलेगा, भगवान आपको छोड़ेगा नहीं। जो कीर्तन में जो लिखा हुआ है, कीर्तन में गाया है भक्तिम ठाकुर जी, मानस देहो गेहो जो किछु मोरो और पिनु तुआ पदे नंदो किशोर, आत्मनिवेदन तुआ पद करी होइनु परम सुखी, दुख दूरे गेलो चिंता न रहिलो चौदिके आनंद हेरी। ये आत्मनिवेदन का प्रसंग है,
शरणागति किसको बोला जाता है? बहुत आदमी सोचता है कि शरणागति एक नाटक है। शरणागति भक्ति का मूल है, सिखाए शरणागति भक्तेरो प्राण। आठ पोपा जी ने बताया, क्या बताया पोपा जी ने? पोपा जी ने बताया प्राण अच्छे जार से तो प्रचार। पापा जी ने बताया प्राण अच्छे जार से तो प्रचार। प्राण अगर है तो प्रचार का प्रसंग आ सकता है। जहां प्राणी नहीं है, लाइफलेस बॉडी, डेड बॉडी, इसीलिए अनुगत्यहीन व्यक्ति पशु सदृश पोपात बताया बहुत बार। अनुगत्यहीन व्यक्ति पशु का बराबर है और पशु से भी ज्यादा भयंकर है, पशु से भी ज्यादा भयंकर है। शिक्षा है शरणागति भक्तिर प्राण। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, आप पोपा जी ने बताया प्राण अच्छे जार से हेतु प्रचार। प्राण मतलब शरणागति। शरणागति नहीं होने से भजन का कोई सवाल ही नहीं है। प्रचार काहे का बात है, कहां से आ रहा है प्रचार का क्वेश्चन, ये आ ही नहीं सकता। साधक जिंदगी में, एक साधक का जिंदगी में तमाम, एक साधक का जिंदगी में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट विषय है ये शरणागति, शरणापत्ति। साधक का जिंदगी में सबसे बड़ा चीज है ये शरणापत्ति। भक्ति शास्त्रों में शरणागति को 6 किस्म का माना गया। ऐसे तो ओवरऑल एक ही है सबमिशन, ऐसे तो जे शाम स येष भगवान दय एद अनंत सर्वात्मनाश्रित पदम यदि निर्बलीकम ते दुस्तराम अतितरंति च देव मायम न ममाहमेति सिगाल भक्षे। जेशम स येष भगवान दय एद अनंत, अनंत देव जिसका पर दया करता है, कृपा मतलब जिसको अनंत देव का कृपा मिला है। जेशम स येष भगवान दय एद अनंत सर्वात्मनाश्रित पदम जो निर्बल, सर्वात्मना सर्वांगीन रूप से शरणागत हो। जैसा से ऐसे भगवान दयेद अनंत सर्वात्मनाश्रित पदम यदि निर्बलिकम, निर्बलिकम माने निष्कपट रूप से, अर्थात वेरी है ना जिसको। तो ये 6 किस्म का भाग किया गया। भक्तिविनोद ठाकुर कीर्तन में भी बताया, भक्तिविनोद ठाकुर कीर्तन में शरंग शरणागति हईबे जहार तार प्रार्थना सुने श्री नंद कुमार। ऐसे तो शरणागति एक ही है, सबमिशन बोलने से सब कुछ हो जाता है। हमने अपने को गुरुचरण में दे दिया, अपना बोल के कुछ नहीं है, बस हो गया। लेकिन फिर भी भक्तिविनोद ठाकुर ने एनालिटिकली विचार करके दिखाया सुंदर। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु जीवे दया करी सपार सदस्य धाम सह अवतरी अत्यंत दुर्लभ प्रेम करिवारे दान शिखाए शरणागति भक्तिर प्राण। आर दैन्य आत्मनिवेदन, दैन्य आत्मनिवेदन गोपतित्व वरण अवश्य रखिबेन कृष्ण विश्वास बलन। भक्ति अनुकूल मात्र कार्य शिकार, भक्ति प्रतिकूल कार्य वर्जन। तो ये तत्त कर्म प्रवर्तन का अंदर में आता है। क्या बताया? बोले भक्ति अनुकूल मात्र कार्य शिकार, भक्ति प्रतिकूल कर्म वर्जन अंधिकार। सरंग शरणागति विचार तार प्रथम दैन्य आत्मनिवेदन। दैन्य मतलब त्रिनाद विभाव, अपना अंदर में कोई अभिमान है तो त्रिनाद भी कोई नहीं हो सकता,
दैन्य आत्मनिवेदन, दैन्य होने से आत्मनिवेदन संभव है। जब मैं अपना पेनफुल सिचुएशन को महसूस करूं, मैं कैसे जिएंगे, मैं तो मर जाएंगे अनंत ब्रह्मांड में, तब क्वेश्चन आता है शरणागति का। तो दैन्यो दीनता, अपने को सबसे हीन मानना, वृक्ष जनो कटिलो किछु न बोलोय, सुखाइय मोइले करे पानी न मांगोय, जेई जा मांगे तारे दे अपन धन, घर्म बिष्टि सहे अनेर करे रखम। इतना सहिष्णु ना, इतना सहिष्णु। तो दैन्यो आत्मनिवेदन, दैन्यो नहीं होने से आत्मनिवेदन नहीं होता है, और आत्मनिवेदन नहीं होने से दैन्यो नहीं आएगा। जब अपने को पूरा संपूर्ण रूप से गुरुचरण में दे सकता है, तब तिनाद भी आ सकता है। तिनाद भी एक बनावटी भाव नहीं है, तिनादबी का मतलब कोई बनावटी भाव नहीं है, ये इसका बहुत इनर मीनिंग है। तो दैन्यो आत्म, दैन्यो इसके बाद आत्मनिवेदन, दैन्यो आत्मनिवेदन गोपतित्व वरण, मेरा रक्षा करना भगवान का काम है। दैन्यो आत्मनिवेदन गोपतित्व वरण अवश्य रखिबेन कृष्ण, गोपतिन माने हमारा जो कुछ भी पालन पोषण गोपतित्व वरण, आई एम टोटली प्रोटेक्टेड बाय भगवान, हमको किसी चीज का परवाह नहीं है, हमको किसी चीज का परवाह नहीं है, मैं भगवान से, भगवान के द्वारा पालित हूं, भगवान मेरे का पालन पोषण कर रहे हैं। तो दैन्य आत्मनिवेदन गोपतित्व वरण अवश्य रखिबेन कृष्ण विशाल, हर हालत में भगवान हमको बचाएंगे। और भक्ति अनुकूल मात्र का जे जो शिकार, भक्ति प्रतिकूल कर्म वर्जन, भक्ति अनुकूल सब भक्ति अनुकूल जो ग्रहण करना है, भक्ति प्रतिकूल वर्जन अंगीकार, अंगीकार माने रिजोल्यूशन, इसको तय करना है। अब कोई प्रश्न करे खाना पीना चलना फिरना कैसे हो सकता है, महाराज होगा, जरूर होगा। इसीलिए भागवत जी महापुराण में भी सुंदर विचार बताया सुखदेव गोस्वामी जी, सुखदेव गोस्वामी जी बताया ये साधु संतो क्यों विषयी आदमी का चरण पकड़ता है, क्यों, कस्माद भजन्ति कवयो धन दुर्मदांध, क्यों पैर पकड़ता है। और हमारा गौड़ीय समाज में एक विचार आता है, श्रील वामन जी महाराज ये श्लोक को बीच बीच में कहते थे, हमारा किसी का घबराहट, किसी का घबराहट, कहाँ रहेंगे, क्या खाएंगे, कपड़ा चुपड़ा कहाँ से मिलेगा, ये सब विचार वाले आदमी को वामन गोस्वामी महाराज जी कहते थे, भजनाच्छादने चिंता विथा कुर्वन्ति वैष्णवः जसौ विश्वम्बर देवः शौकिंग भक्त्यानु उपेक्षते। ये भोजन आच्छादन रहने का चिंता क्यों करता है वैष्णव लोग, भोजनाच्छादने चिंता वृथा कुर्वन्ति वैष्णवः, शुद्ध वैष्णव लोग कभी करता है, वैष्णव लोग क्यों करता है ये सब चिंता, कहाँ रहेंगे, क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे, अरे ये तो भगवान का जुमा है, ये तो भगवान का जुमा है ना। भजनाच्छादने चिंता वृथा कुर्वन्ति वैष्णवः जो अशौ विश्वम्बरो देवः स किं भक्त्यानुपेक्षते, क्या भगवान विश्वम्बर हम लोग को उपेक्षा करेंगे क्या, तो जरूर तो देंगे कुछ, आज तक तो, आज तक ऐसा नहीं हुआ हो पाया जहां मेरे को भोजन पानी नहीं मिला, प्रसाद नहीं मिला, ये हो ही नहीं सकता। और सुखदेव गोस्वामी सुंदर भागवत जी महापुराण में आता है सुंदर, जे क्यों ये सब व्यक्ति विषय भक्त जो
कवयो कस्माद कवयो हैं कस्माद भजंती कवयो धनु दुर्मदान धन मद धन धोनी होने का कारण बड़ा अभिमान है। ये अभिमानी व्यक्तियों का चरण पकड़ने क्यों जा रहा है, क्यों जा रहा है आदमी, क्या दरकार है। सुखदेव गोस्वामी सुंदर भागवत जी महापुराण में आता है, क्या वृक्ष फल नहीं देता, छाया नहीं देता, क्या नदी क्या पानी नहीं दे रहा है पीने का। बहुत सारे सुंदर लोग बताया। तो विश्वास रखना जरूरी है, जिसका पूर्ण शरणागति है उसका पूरा जुमा भगवान के ऊपर होता है। अनन्नश्चिंतयन् तो ये जनाम माम पर्युपासते, अनन्नश्चिंतयन् तो ये जनाम माम पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेम भाम्य। क्या है क्या नहीं है सब भगवान जुमा लेते, ये नियम है। गुरुजी वृंदावन जा रहे हैं, गुरुजी पूछे बेटा कैसे जाएंगे, तो आपको लिए प्लेन का टिकट बनेगा। प्लेन कैसे हम जाएंगे, हमारा तो पैसा नहीं है कुछ, देखो झोला में कुछ नहीं है, कैसे हम जाएंगे। सब चिंता ठाकुर जी का है, कैसे भक्तों का जाना है आना है सब ले लेता है, भगवान ही लेता है। किसी का दिल में प्रेरणा दिला के, किसी का दिल में प्रेरणा दिला के भगवान। और ये भी एक बात है, अनन्य चिंतन तो ये यनाम पर जुबा सते तेषाम नित्याभियुक्तानाम योगक्षेम भाम्यहम। भगवान खुद जुमा लेता है, जैसा माधवेंद्रपुरी बात को दूध लेके आ गया। ये विश्वास रखना चाहिए, जो भगवान है तो व्यवस्था हो जाएगा। जिसका भगवान के ऊपर भरोसा नहीं है, गुरु वैष्णव का ऊपर, जिसका भगवान के ऊपर भरोसा नहीं है, गुरु वैष्णव के ऊपर भरोसा नहीं है, वो लोग टेंशन में गिर जाता है, टेंशन में पड़ता है, क्या करें। तो शरणागति ये छ किस्म का दिखाया गया। आप भक्ति प्रतिकूल चीज को ग्रहण कर रहे हैं, कोई आचार्य जो है कि सन्यासी कोई भी है, तो मतलब इसका शरणागति नहीं है, शरणागति का अभाव है। देखो कितना गहरा विचार, कोई आदमी ध्यान नहीं दिया इस बात पर, भक्ति प्रतिकूल ग्रहण किया तो मतलब इसका अंदर में शरणागति का अभाव है। भक्ति प्रतिकूल कार्य वर्जन नहीं किया, भक्ति अनुकूल कार्य ग्रहण करे आप, प्रतिकूल क्रिया नहीं ग्रहण करे, भक्ति का खिलाफ है। तो साधक का जिंदगी में हमने बताया शरणापत्ति इज द बैकबॉन्ड, इज द बैकबॉन्ड ऑफ भजन, भजन का बैकबॉन्ड है, सबसे बड़ा वाइटल चीज। भक्ति शास्त्रों में शरंग शरणागति का बहुत सारे विचार दिखाया गया। ऐसे तो शरणागति एक ही है, फिर भी छ किस्म का भाग दिखाकर, बहुत छ किस्म का विभाग दिखाकर हमको पूरा एनालिटिकली व्याख्या की भक्तिमय ठाकुर और भक्तिमय ठाकुर जी ने। शरणागति छोड़कर जीवों का जिंदगी बिथा है, पहले भी बताया, प्रपात कहते थे अनुगत्यहीन व्यक्ति पशु सदृश हो, पशु का बराबर है। मानस देहो गेहो जो किछु मोरो और पिनु तुआपदे नंद किशोर। मानस देहो गेहो जो किछु तोरो और पिनु तुआपदे नंद किशोर। ये बड़ा कठिन काम है, शरणागति हो जाए तो सब कुछ हो जाएगा। और शरणागति का साथ विचार देखा है, नौ किस्म का तुलसी का सेवा। तुलसी जैसे हरिदास ठाकुर जी ने
कोई मंदिर नहीं खोला है, पूजा अर्चन नहीं किया है, क्यों? ये हरिनाम के द्वारा भगवान का अर्चन बंदन दास्य आत्मन ये सब कुछ हो जाएगा, सब कुछ हरिनाम के द्वारा। हरिनाम इज द कंप्लीट भजन मोड विद इन विच यू कैन डिस्कवर ऑल 9 फोल्ड्स ऑफ भक्ति, यहां तक कि 64 किस्म का भक्ति भी कंप्लीट है। लेकिन हरिदास ठाकुर जी ने तुलसी का सेवन अवश्य किया है, हर जगह कहीं भी जाते थे, मानो कि पहले बांग्लादेश का जो बॉर्डर है, जो जगह लक्ष्य हीरा जाके कुछ हरकतें की थी बेनापोल, वहां भी देखो, जाके देखो चैतन्य भागवत चैतन्य चतुर्वेदी देखो, वहां लिखा है तुलसी पिंडा रोपण, तुलसी का एक पौधा लगाकर अब आप अपना 3 लाख हरिनाम करते थे, परिक्रमा करते थे, पानी देते थे। तो ये जो है स्कंद पुराण में लिखा गया तुलसी देवी भक्ति देवी है। तुलसी देवी कोई पेड़ पौधा नहीं है, पेड़ पौधा दिखता है लेकिन ये भक्ति देवी है। और तुलसी देवी को तदीय वस्तु में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है, कृष्ण संबंधित। तदीय वस्तु मतलब कृष्ण संबंधित वस्तु, ये तदीय वस्तु। तो तुलसी तदीय सेवा का अंदर में सबसे पहला नंबर में आता है। और ये तुलसी का 9 किस्म का विभाग है। मैंने एक किताब 12-14 साल पहले मैंने छपाया था, बिंद देवी का गुरु जी का लिखा हुआ, और तुलसी का परिचर्या के बारे में दृष्टा स्पृष्टा तथा ध्याता कीर्तिता नमिता श्रुता रोपिता सेविता नित्यम पूजिता तुलसी शुभा। दृष्टा माने तुलसी को दर्शन करने से मंगल है, स्पर्श करने से मंगल है, तुलसी का ध्यान करने से मंगल है, तुलसी का कीर्तन करने से मंगल है, नमन प्रणाम करने से मंगल है, तुलसी के बारे में सुनने से मंगल है, रोपण करने से मंगल है, और जल दो मंजरी को सेवा करो सेविता नित्यम पूजिता तुलसी शोभा। 9 किस्म का अंदर में कोई भी एक, 9 किस्म का अंदर में 9 किस्म का 9 किस्म का अंदर में 9 किस्म का अंदर में कोई भी सेवा अगर करे ये चरम मंगल को देने वाली है। दृष्टा स्पृष्टा तथा ध्याता कीर्तिता नमिता श्रुता रोपिता सेविता नित्यम पूजिता तुलसी सु, तुलसी का पूजन ऐसा लिखा गया शास्त्रों में। नवदा तुलसीम देवीम जे भजंती दिने दिने, मैं अगर भगवान का सालग्राम नहीं है, गिरिराज कुछ नहीं है, तस्वीर भी नहीं है, तुलसी देवी का पूजन करो तो फूल देके पूजन करो, नमन करो, पानी दो, परिक्रमा करो, कुछ भी करो। नवदा तुलसीम देवीम जे भजंती दिने दिने, 9 किस्म का जो तुलसी सेवा जो दिन दिन करते रहते हैं, जुगो कोटि सहस्राणी ते बसंती हरिर गृहे, मतलब से हरि का गृह में अर्थात वैकुंठ जगत में विराजमान हो जाते हैं। भक्ति देवी का इतना पावर है, जो मत पूछो। और तो शरणागति के बारे में हमने बताया, गुरु वैष्णव भगवान का चरण में शरणागति, और 9 किस्म का तुलसी का सेवा,
ये सारे जो है तत्त्व कर्म प्रवर्तनात् का अंदर आता है। उत्साहत निश्चात द्विजात तत्त्व कर्म प्रवर्तनात् संग त्यागत सतोवृत्ते सतोवृत्ते सर्वीर भक्ति प्रसिद्धति। विख्यात है, फेमस है ये छह किस्म का षडभीर भक्ति विशिष्ट। महाप्रभु जी ने प्रहलाद महाराज जी का जो नाइन फोल्ड ऑफ भक्ति सवनम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सक्षम आत्मनिवेदनम इति पुंसार्पिता भक्तिश्चेत विष्णु विष्णु पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेत नवलक्षणा क्रियते क्रियतो क्रियतो भगवती अध्या तन्मन्ने अधितम उत्तम। प्रहलाद महान नौ किस्म का भक्ति बताए और महाप्रभु जी ने नौ किस्म का भक्ति से भी महाप्रभु जी ने इन नौ किस्म का भक्ति से भी छांट कर पांच किस्म का भक्ति अंग बताए पांच किस्म का भक्ति अंग बताए साधु संग मथुरा बास भगवत सवन ये सब करके पांच किस्म का बताया महाप्रभु जी ने। और भक्ति शास्त्रों का पाठ मथुरा बास कृष्ण सेवा शिवमूर्तिर श्रद्धा सेवन साधु संगो हैं साधु संगो हरिनाम कीर्तन भागवत श्रवण मथुरा वास शिवमूर्ति श्रद्धा सेवन ये पांच किस्म का मेन भक्ति का अंग है। यहां तक कि महाप्रभु जी ने गारंटी दिया है महाप्रभु जी ने बताया इसी पांच किस्म का भक्ति अंगों का जरा सा भी हो जाए ये जो पांच किस्म का भक्ति का अंग हमने बताया साधु संग नाम संकीर्तन मथुरा बास भागवत कथा सेवन श्रीमूर्ति श्रद्धा सेवन जो कुछ भी हमने बताया नाम संकीर्तन ये पांच का थोड़ा बहुत संग भी हो जाए किसी का जिंदगी में ये पांचों का एक जड़ा सा भी संग हो जाए तो ये मालामाल हो सकता है। कृष्ण भक्ति उपजाए ये पांचेर अल्पो अंगो ये पांच भक्ति फोल्ड का एक जड़ा सा भी हो जाए ये पांचेर अल्पो संगो। और इसके बाद बताए महाप्रभु जी ने ये पांच किस्म का फोल्ड ऑफ भक्ति पांच किस्म का ये जड़ा सा भी संग हो जाए तो कृष्ण भक्ति मिलता है ये पांचेर अल्प संग ये पांचों का। इसका बाद महाप्रभु जी ने बताए एक अंगो साधे किंबा साधे बहु अंग ये पांच किस्म का भक्ति का जो फोल्ड फाइव फोल्ड्स आप भक्ति जो दिखाया गया इसमें एक का थोड़ा सा ये भी संग हो जाए एक अंगो साधे किंबा साधे बहु अंगो किसी व्यक्ति एक अंगो साधन करे बहु अंग साधन करने का रुचि नहीं है और कर नहीं पाता समय का अभाव के कारण हो सकता है। जैसे अम्बरीश महाराज ने सारे भक्ति किया अम्बरीश महाराज ने नौ विधा भक्ति का सारे एक ही साथ शामिल पालन किया लेकिन ये हर किसी का बस का काम नहीं है नहीं भी कर सकता है। सो इसीलिए महाप्रभु जी ने गारंटी दिया है एक अंग साधे किंबा साधे बहु अंग निष्ठा हो तो उपजय प्रेमेत्वरम एक अंग साधे एक कोई कोई आदमी एक अंग साधन करता है कभी बहु अंग किंतु निष्ठा रहने से निष्ठा हो तो उपजय प्रेमेत्वरंग जो टारगेट है जो हमारा अनमोल संपत्ति है ये मिल सकता है ये पांचे अल्प संग। और पांचों का फाइव फोल्ड्स का एक का जाजन करके बहुत सारे हमारा आचार्य जो है ऐसा
नौविधा भक्ति का एक एक अंगों का साधन करके अपना आइडियलिज्म आदर्श का स्थापन किया। श्री विष्णु श्रवण परीक्षित अभवत व्यास की कीर्तन है, प्रहलाद स्मरण है, लक्ष्मी पदांग्री अंग्री सेवन है, पृथु पूजन है, पृथु पूजन है, पृथु पूजन में फिर कपिपतिर दासे साख्य अथ साख्य अर्जुन आर सर्वात्म निवेदने बलिर अभूत। ये है ना, ये नौविधा भक्ति के एक एक अंगों का ये लोग आचार्य बन के बैठा हुआ है। श्री विष्णु श्रवण अर्थात भगवान श्री कृष्ण का लीला कान सुना है, परीक्षित मां आचार्य बन गया, श्रवणाख्या श्रवणाख्या भक्ति का आचार्य है। और वैयासखी मतलब सुखदेव गोस्वामी कीर्तन में, प्रहलाद स्मरण में, लक्ष्मी तदंग्री सेवन है, पद सेवन, पृथु पूजन में है, कपिपति दास से साक्ष्य अर्जुन है ना, आ सर्वात्म सर्वस्व निवेदन में बलिर अभूत, नौ किस्म का एक एक आचार्य बन के बैठा हुआ है। तो ये संभव है, महाप्रभु जी ने ये प्रतिज्ञा की, एक अंगो साधे किंबा साधे बहु अंगो निष्ठा होते उपजय प्रेमतरंग, ये पक्का बात है। ये सब बारे में चर्चा करते हुए ये बोलना जरूरी है, भक्ति शास्त्र पाठ ये भी भक्ति शास्त्रों का पाठ, मथुरावास, भक्तो सेवा, ये सब भक्ति का अनुकूल है। कृष्ण भक्ति प्रतिपादक शास्त्र, जो शास्त्र में कृष्ण भक्ति का कोई क्वेश्चन नहीं है, इसका ग्रहण नहीं करना। जिस शास्त्र में कृष्ण भक्ति का कोई क्वेश्चन ही नहीं है, जिस शास्त्र में कृष्ण भक्ति का कोई सवाल ही नहीं है क्वेश्चन, इसको ग्रहण नहीं करना। यदि स्वयं ब्रह्मा वदेत, ब्रह्मा भी अगर स्वयं बोल दिया तथापि, ब्रह्मा अगर स्वयं बोल दिया तथापि नहीं ग्रहण करना है। अगर ब्रह्मा स्वयं बोल दिया फिर भी इसको ग्रहण करना उचित नहीं है। क्योंकि भक्ति का प्रसंग जिस शास्त्रों में भक्ति का प्रसंग बिल्कुल नहीं है, ये सब शास्त्रों का चर्चा सख्त माना है, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। भक्ति शास्त्र का उदाहरण भक्ति कृष्ण भक्ति प्रतिपादक, कृष्ण भक्ति प्रतिपादक शास्त्रों ये पाठ करना, क्योंकि यह तोदीय बस्ती में आता है। श्रीमद् भागवत शास्त्रों इन सभीओं में भागवत शास्त्रों सबसे अनमोल संपत्ति, सबसे बड़ा प्रधान है। श्रीमद् भागवत शास्त्र प्रधान, अबार चैतन्य चैतामित्व ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। भागवत जी महापुराण अगर पाठ करने का कोई व्यवस्था नहीं है, चैतन्य चैतामित्व पाठ करने से और ज़्यादा फायदा मिलता है, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु भगवान श्री कृष्ण कमिंग इन द फॉर्म ऑफ चैतन्य महाप्रभु, बड़ा सम्मान उतारा जाता है। पोपा जी ने बताया, मैं प्रलय काल सपोज करो कि प्रलय काल आ गया, प्रलय काल का पानी में मैं चैतन्य चैतामित्व छाती पे लेकर प्रलय का पानी में तैरते रहूं, कुछ नुकसान नहीं हुआ। चैतन्य चैतामित्व है मतलब सब कुछ है। तो ये जो है श्रीमद् भागवत जी महापुराण सर्वप्रधान है, उससे भी बढ़कर है चैतन्य जो एक ही है, मैं फिर भी बढ़कर है बोलेंगे, क्योंकि सबसे बड़ा करुणामय अवतार है भगवान।
जो व्यक्ति जो सब भक्तों लोग ये भक्ति शास्त्रों का नित्य पठन पाठन करते हैं, साध्याय अध्याय निरुद्धाय शोभन करते हैं, ये लोग धन्य हैं। मथुरादि तीर्थो मथुरा नवद्वीप ये जो मथुरादि कृष्ण तीर्थो साधक का ये वास का यज्ञ है। इट इज द फिटेस्ट प्लेस, सबसे योग्य स्थान है जहां रहना भक्तों के लिए उचित है। वो क्या? मथुरा, मथुरा आदि, मथुरा आदि मतलब मथुरा का बाद हम नवद्वीप का भी नाम ले सकता है। सो मथुरा आदि कृष्ण तीर्थो साधक का लिए बैठने का योग्य है, रहने का योग्य है। जितना तमाम रहने का जगह है उसमें मथुरा अर्थात वृंदावन धाम, पूरा मथुरा मंडल आता है, नवद्वीप धाम ये सर्वश्रेष्ठ है। श्रीधाम नवद्वीप वास ये बराबर है मथुरा वास, उससे भी बढ़कर है। क्यों? नवद्वीप वास में आपको क्षमा मिल सकता है। नवद्वीप वास में थोड़ा बहुत उसको अपराध कर दो तो क्षमा मिल सकता है, लेकिन मथुरा में सावधानी से रहना चाहिए क्योंकि क्षमा नहीं मिलता है। नवद्वीप धाम, सो नवद्वीप धाम ब्रह्मांड पुराण में लिखा हुआ है, श्रुता श्रित्वा, श्रुता श्रित्वा कीर्तिता च वंचिता प्रेक्षिता गता स्पृष्टा श्रिता सेविता च मथुरा अविष्टो अविष्टो प्रदायिन। मथुरा महत्व में आता है सब, गुरुजी भी कंपाइल किया, आदि पुराण में श्लोक है, मथुरा महत्व का कलेक्शन किया। श्रुता मथुरा के बारे में श्रवण करो, स्वरण करो, कीर्तन करो मथुरा च वांछिता प्रेक्षिता गता दर्शन करो मथुरा और मथुरा को आश्रय करके वास करो, स्पृष्टा आश्रिता व सेविता मथुरा धाम का सेवा करो। चाहिए मथुरा आपको आपका अविष्टो अविष्टो देने वाली है, मथुरा अविष्ट दायिनी। जो जो कृष्ण भक्तो जे जे में भक्त जना पार्थो नौते भक्ताश्चो ते जना, जो लोग मेरा भक्त बोल के दावी करता है, दावा करता है, जे जे भक्त जना पार्थो नौ में भक्ताश्चो ते जना, ये मेरा भक्त नहीं, लेकिन मद भक्तो मद भक्तानांच मद भक्तानांच जे भक्ता ममो भक्तास्तु ते न रहा। जो मेरा भक्तों का सेवा करता है ये सबसे बड़ा ऊपर है, और भक्तों सेवा के बारे में रूप गोस्वामी पाद रसामृत सिंधु में लिखा हुआ है, जावंती भगवत भक्ति रंगाणी कथितानि ही प्रायः स्तवंती तद भक्तो भक्ति रूपी मुधा विधु। तात्पर्य ये है भक्ति रसामृत सिंधु में, भक्ति रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी पाद लिखा है, कृष्ण भक्ति का जो सब अंगो, कृष्ण भक्ति का जो सब अंगो चर्चा किया है किया गया है, कृष्ण भक्ति का जो सब अंगों का चर्चा किया है कृष्ण भक्ति का जो सब अंगो बताया गया, प्रायः ये सब जो अंगो हमारे कृष्ण भक्ति भक्ति अंगो लिया पंडित ने जाना है, प्राय मतलब
प्राय मतलब भेद, कृष्ण भक्तों के केवल कृष्ण प्रसाद दिया पूजा करते हैं। जावंती जावंती भगवत भक्ति रंगानी कथितानी ही प्रायः स्थावंती तद भक्तो भक्ति रूपी बुधा विदु। मतलब कृष्ण भक्ति का जो सब अंगों का बारे में चर्चा किया है पंडित लोग, भक्त पंडित लोग जो है ये कृष्ण भक्ति का ही अंग बोल के माना है पंडित द्वारा विचार किया। और प्रायः ये शब्दों के द्वारा कृष्ण भक्तों को केवल कृष्ण प्रसाद दे के पूजा करना उचित है, दूसरा कुछ चीज मत लगाओ। प्रणति करे प्रणति पवित्री अन्य अंगो एक ही प्रकार, अर्थात कृष्ण भक्तों को प्रणाम करने से भगवान संतुष्ट हो जाता। तो भक्ति शास्त्र का पाठ मथुरा बाज भक्तों सेवा का ये सब महिमा जो है सारे तत्त्व कर्म प्रवर्तन हो, तत्त्व कर्म प्रवर्तन आ। और भगवत श्रीमद भागवत जी महापुराण अगर शोभन कीर्तन करना है तो रूप गोस्वामी पर लिखा है रसिकोई सहो श्रीमद भागवत नाम रस स्वादनम रसिकोई सहो, श्रीमद भागवत नामक ये रसमय ग्रंथ हो रसिकोई सहो, रसिक व्यक्ति का साथ पाठ करना। जैसे देवानंद गौरी देवानंद पंडित का जो पाठ है भागवत, महाप्रभु जी ने बड़ा गुस्सा किया। जैसे देवानंद पंडित का जो भागवत पाठ है महाप्रभु जी ने बड़ा गुस्सा किया, ये क्या जानता है, ये क्या जानता है भागवत का अर्थ, कुछ नहीं जानता है ये, कुछ नहीं जानता भागवत का, लेकिन पंडित है। तो इसलिए महाप्रभु जी ने इस बात पर ध्यान दिया और खुद भी आचरण करके दिखाया। ध्रुव महाराज का प्रसंगो, प्रहलाद महाराज का प्रसंगो, सारे भागवत जी महापुराण गदाधर पंडित गोस्वामी गदाधर पंडित गोस्वामी से सुनते थे। गदाधर पंडित जी से सुनते थे और हमारा सर गोस्वामी जो है ये सर गोस्वामी का अंदर में जो रघुनाथ भट्टो जी भी भागवत पाठ करते थे और रूप गोस्वामी सनातन आदि सारे बैठकर सुनते थे। सो सजाति रासे संगे साधु संग सतु बरे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। अपना ही संप्रदाय का समभावापन्न, मतलब एक ही मकसद है। आगे पढ़े थोड़ा ऊंचा नीचा हो सकता है, मैं नीचा हूं ऊपर है, लेकिन मकसद एक होनी चाहिए, मकसद अलग होने से होगा नहीं। सो रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी पाद जी लिख दिया, लिखा है सुंदर, वहां बताया गया जो भागवत जी महापुराण रसिक व्यक्तियों का साथ आस्वादन करना है। श्रीमद भागवत नाम न रस, श्रीमद भागवत नाम नाम ना जो है आस्वाद, श्रीमद भागवत नाम ना आस्वादनम रसिको ही सौ रसिक गणों का साथ। सजाति राशय स्निग्ध साधु संग सतु, सजाति राशय, सजाति मतलब आप गौड़ीय संप्रदाय को हो, सारस्वत गौड़ी हो, आपका टारगेट है गौरंग महाप्रभु का चरण, किसी ऊंचा किस्म का साधु का आश्रय लिया, आप बताओ मेरे को हरिकथा सुनाओ संग करना, अपने से ऊंचा साधु का संग करना है। सजाति राशय स्निग्ध, सजाति जाति एक ही मकसद है, एक ही भजन है, लेकिन ये ऊंचा है मैं थोड़ा नीचा हूं ये चलेगा। सजाति राशय स्निग्ध साधु संगो सतो बरे, और
श्रीमद भागवत जी महापुराण का रसास्वादन रसिक व्यक्ति का साथ। मैंने पहले भी बताया शिवमूर्ति सेवा, ये शिवमूर्ति का सेवा और यात्रा महोत्सव मतलब चंदन यात्रा, रथ यात्रा आदि सब यात्रा महोत्सव और कृष्ण जन्माष्टमी, राधाष्टमी, बामन द्वादशी सारे शिवमूर्ति सेवा बड़ा जतन के साथ, बड़ा केयर के साथ, बड़ा प्रेम के साथ करना चाहिए। शिवमूर्ति का सेवा बड़ा प्रेम के साथ करना चाहिए। साधु के यथा वैभव महोत्सव उचित है, शिवमूर्ति सेवा उचित है। साधु संघों के द्वारा महोत्सव करना जरूरी है। न जत्र वैकुंठ कथा सुधा पगा, न साधव भगवतहा तदा श्रया। न जत्र वैकुंठ कथा सुधा पगा, बताया ना, न जत्र जोगेश मखा महोत्सव सुरेश लोकोपि न वैश से बोधम। जहां महोत्सव नहीं है, जहां महामहोत्सव नहीं है, जहां महोत्सव नहीं है, हैं भगवान का जन्मतिथि ये सब उत्सव करना जरूरी है। शिवमूर्ति सेवा प्रेम से करना है। सालग्राम विग्रह आदि गिरिराज महाराज ये सब अर्चन करना है। मूर्ख आदमी निराकार भगवान में अगर निष्ठा प्रकट करे तो क्या, अगर निराकार ब्रह्म में निष्ठा प्रकट करे तो शिवमूर्ति का अनादर होगा ही होगा, तो मानेगा नहीं ना, शिवमूर्ति का अनादर होगा। और ये लोग अगर यदि साधु संघ के द्वारा, ये लोग अगर यदि आज नहीं तो काल साधु संघ के द्वारा सद विचार सद आचरण में प्रतिष्ठित हो जाए तब ये लोग भी शिवमूर्ति सेवा का नित्य पूजन अर्चन शिवमूर्ति सेवा का नित्य प्रयोजनीयता डेली पूजन करना उचित है, ये अनुभव में ला सकेगा। आज नहीं तो काल ये लोग अगर आज नहीं तो काल साधु संघ के सत्संग के द्वारा अगर सत्संग में प्रवृत्ति हो जाए आज नहीं तो काल ये लोग महसूस करेगा कि शिवमूर्ति का नित्य सेवा प्रयोजन उचित है। आज नहीं तो काल अनुभव करे साधु संघ के द्वारा। श्रीमद् भागवत भक्ति रसमय, श्रीमद् भागवत जी महापुराण भक्ति रसमय, श्रीमद् भागवत पवित्र भक्ति शास्त्र का रसास्वादन रसिक व्यक्ति के साथ करना जरूरी है। जो हेतुवादी, जो लॉजिक तार्किक है और हेतुवादी तार्किक शुष्कवाद परायण जो ड्राई फिलोसॉफी जानता है, जैसे महाप्रभु जी ने शासन किया देवानंद पंडित को, इसका कौन अधिकार है भागवत पाठ में, ये क्या जानता है भागवत का, महाप्रभु जी ने शासन किया, महाप्रभु जी ने शासन किया। सो ये जो हेतुवादी तार्किक और ड्राई मेंटेलिटी, ड्राई हार्ट, सूखा हृदय संपन्न व्यक्ति के साथ भागवत रस आस्वादन करने जाओ तो आपका हृदय सूखा पड़ जाएगा। आजकल का जमाने में सबसे बड़ा समस्या ये है, आजकल का जमाने में द नंबर वन प्रॉब्लम, किसका पास जाए सुनने, आदमी हैरान हो रहा है। तो हेतुवादी तार्किक शुष्क ज्ञानी शुष्कवाद जो है ये लोगों का साथ अगर भगवत भक्ति शास्त्रों का आस्वादन करने जाओ तो आप भक्तिहीन सूखा हो जाओगे।
रसोदय, रस का उदय हो नहीं सकता। तमाम चीजों में साधु संग बड़ा इंपॉर्टेंट है। साधु संग करना सख्त जरूरी है। यह जगती सत्संग जो है, यह जगती संगति रेखा भवती भवर्णवो तरणे नौका। यह जगत में साधु संग सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट। साधु संग छोड़ के कभी भी कोई भक्ति नहीं प्राप्त कर सकता। साधु संगो सर्वशास्त्र कह लवमात्र साधु संग सर्वसिद्धि है। साधु संग हर शास्त्र में एक ही बात। साधु संग सर्वशास्त्र कह समान शास्त्र में यही विचार है। और लवमात्र साधु संगे, लवमात्र से 11, एक सेकेंड डिवाइडेड बाय 11, लवमात्र साधु सर्वसिद्धि है। मतलब कृष्ण भक्ति पा सकते हो, प्रेम कृष्ण प्रेम। जैसे जैव धर्म में श्रील भक्ति विनोद ठाकुर जी ने विचार दिखाया। काशी वाराणसी का एक मायावादी आचार्य किसी एक दिन अपना भजन कुटीर में, छोटा सा भजन कुटीर में बैठे भजन कर रहे थे। और एक वैष्णव चैतन्य महाप्रभु का भक्त श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवास आदि गौर भक्तबिंदो, ये पंचतत्मात्म गौर हरि का कीर्तन करते करते उधर से ही गुजर रहा था। इतने में भजन कुटीर का अपार्चर बहुत छोटी सी है। और इतने में वो मायावादी आचार्य जो ये देख लिया वो साधु को, और कानों में आया अप्राकृत शब्द ब्रह्म श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवास आदि गौर भक्त बिंदु। सुनते ही मन पिघल गया और इतना फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड एक दरवाजा से एक अंदर में बैठा हुआ छोटा सा अपर्चर है, जाने में कितना समय लगता है, उतना समय ये मायावादी आचार्य को नवद्वीप धाम में लाकर वैष्णव दास बाबाजी महाराज नाम दिलवाया। परमहंस बाबाजी महाराज इसको वैष्णव दास नाम दिया। और तमाम शास्त्रों में तो पहले से ही बड़ा पावरफुल है, अभी भक्ति के कारण पूरा चेंज हो गया। तो लवमत तो एक फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड कितना समय लगता है छोटा सा गेट पार करके जाने में, उसको अंतिम में नवद्वीप धाम लाकर छोड़ दिया, कृष्ण प्रेम दिला दिया, सब कुछ दे दिया। तो लवमत तो साधु संग सर्वसत्य कौ लवमात्र साधु संग सर्वसिद्धि है। मतलब भक्ति विनोद ठाकुर टिप्पणी में लिखा है साधु संग सर्वसत्य कौ लवमात्र साधु संग सर्वसिद्धि है। सर्वसिद्धि मतलब कृष्ण प्रेम तक प्राप्त कर सकता, इतना बड़ा बात है। कृष्ण भक्तिर जन्म मूल है साधु संग, यहां तक चैतन्य चैतन्य तो लिखा हुआ है। कृष्ण भक्ति का द वेरी रूट कॉज ऑफ कृष्ण भक्ति इज साधु संग। कृष्ण भक्ति जन्म मूल, जन्म का कृष्ण भक्ति जन्म का मूल है। कृष्ण भक्ति का जन्म का मूल है साधु संग। तो आप साधु संग करना कितना इंपॉर्टेंट है देख लो। ज्ञानी कर्मी ये सब दुष्ट आशय संपन्न व्यक्ति कभी भी भक्त नहीं है। एक बात कान खोलकर सुन ले, जो पंचोपासक है, जो पंचोपासक गणपति देवता सूर्य दुर्गा शंकर विष्णु पंचोपासक जो है ये भी भक्त नहीं है। जो पंचोपासक है
अपने को वैष्णव बोल के परिचय देता है, ये पंचो उपासक है, ये लोग पंच उपासक है, अपने को वैष्णव बोल के परिचय देता है, तिलक माला कर सब कुछ, लेकिन ये लोग ध्यान से विचार करना, ये लोग वैष्णव नहीं है, ये लोग वैष्णव नहीं है, इसका संग मत करो। ज्ञानी कुर्मी तमाम सारे दुष्टो आशय, जिसका अंदर में दुष्टो विचार है, ये कभी भी भक्तों का अंदर में गिनती नहीं किया जाएगा। इन लोगों का नाम सजातीय भक्ति वासना, मैंने किसी कुछ ही देर बताया था, सजाती भक्ति वासना संपन्नों, कोई व्यक्ति ऊंचा साधु है उसका संग करना उचित है। सजाति रास स्निग्धे साधु संगो सतो भरे, स्निग्धो पुरुष गणों का अंदर में जो लोग अपने से ऊंचा है, ये लोग का संग करना जरूरी है, नहीं तो ये जो नहीं तो कभी भी शुद्ध भक्ति को आश्रय नहीं कर पाओगे, नहीं तो कभी भी आप शुद्ध भक्ति को आश्रय नहीं कर पाओगे, संभव नहीं। क्यों? साधु संघ के द्वारा छुपा हुआ जो विषय है भक्ति का, ये इसका दरवाजा खुल जाता है। इसका बाद जीवात्मा का अंदर में जो छुपाया स्वरूप है, रस का विशेष विचार है, तो अलग बात है, लेकिन साधु संघ के द्वारा एक प्रभाव पड़ता है, साधु का आचरण का प्रभाव पड़ता है, तो वो भी साधु संगो करना चाहता है। जोशो सत्संगति पुंसो मुनिवत सत सदगुण स कुलध्वय ततो धीमान स युथान्येव संश्रयेत। तात्पर्य ये है, जो व्यक्ति जैसा मापिक साधु संग करता है, स्फटिक का अंदर में कोई ज्वेलरी आइटम, कोई स्फटिक का अंदर में जिस पत्थर है आपका ज्वेल है, इसका रंग इसका अंदर में आ जाता है। हालांकि ये स्फटिक का कोई कलर नहीं है, स्फटिक का अंदर में कोई कलर नहीं है, फिर भी जशो सत्संगति पुंसो मुनिवत सत सतद्गुण स्व कुलध्वय ततो धीमान स्व युथान्येव संश्रयेत। जो व्यक्ति जैसा साधु का प्रिलिमिनरी संग करे, वैसा मापी उसका चेतना का विकास होगा। सो सजातीय आशय, एक ही सजातीय भाव का समृद्धि करने वाले बुद्धिमान कोई विशेष साधु जो मेरे से ऊंचा है, उसको आश्रय करने से आपका मंगल हो सकता। अगर बहुत ऊंचा है, बहुत ऊंचा मतलब पूरा ऐसा है, देवता लोग भी देवता चिनिते नारे वैष्णव चिनिते नारे देवर शक्ति, देवता लोग भी समझ नहीं सकता ऐसा, देवता लोग भी समझ मिल जाए। सो इस विषय पर बड़ा ध्यान देना चाहिए, सतर्क होना चाहिए, वेरी केयरफुल होने चाहिए। सहजिया बाउल सारे जो संग करने से आपको घटिया फल मिल सकता है, और जो लोग रागानुगा भक्तो रूपानुगा भक्तो भजन शुद्ध वैष्णव, ये लोग का संग करने से शुद्ध कृष्ण भक्ति रस का उदय हो सकता है।
तमाम भक्तगणों का अंदर में तमाम भक्ति अंगों तमाम भक्ति अंगों का अंदर में भक्त संगो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये पांच साधन का श्रेष्ठ अंगों माना गया, इनमें नाम संकीर्तन और वैष्णव सेवा सबसे प्रधान है, वाइटल है। नाम कीर्तन और वैष्णव सेवा सबसे इंपॉर्टेंट है। जो सब भक्ति का अंगो लिखा गया, इन सभी का अंदर में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है साधु संघ, संकीर्तन और वैष्णव सेवा। और अर्थात श्री मूर्ति का सेवा, रसिक व्यक्तियों के साथ भगवत आस्वादन करना, स्वजाति वासना संपन्न स्निग्ध अपने से ऊंचा साधु का संग करना, नाम कीर्तन और मथुरावास, पांचों पांच अंगों का चर्चा हमने किया है। इनमें से अगर संक्षेप करने जाओ तो नाम संकीर्तन और वैष्णव सेवा सर्वश्रेष्ठ हो जाता है। इनमें से जो पांच किस्म का चार्ट है, इनमें से भी अगर संक्षेप करना चाहो तो फिर नाम संकीर्तन और वैष्णव सेवा सर्व प्रधान है। क्यों? जेनो जन्मो सहस्राणी वासुदेव निषेवितः तन्मुखे हरिनामानि सदा तिष्ठति भारत। इसलिए जरूरी है जो लोग श्रीमूर्ति का अर्चन किया है, जो लोग बहु जन्म तक श्रीमूर्ति का अर्चन किया है, ये लोग का जवान पे उसका फल तत्फल स्वरूप से हरिनाम सर्वदा विराजमान रहता है। नामोश्चिंतामणि कृष्ण चैतन्य रस विग्रह, नामोश्चिंतामणि कृष्ण चैतन्य रस विग्रह पूर्ण शुद्ध नित्य मुक्त अभिन्नत्वात् नाम नामिनो। नामोश्चिंतामणि कृष्ण चैतन्य रस विग्रह पूर्ण शुद्ध नित्य मुक्त अभिन्नत्वात् नाम नामिनो। अतः कृष्णनामादि न भवेत् ग्राह्यम् इन्द्रिये। अतः श्रीकृष्णनामादि न भवेत् ग्राह्यम् इन्द्रिये, सेवन मुखे ही जिह्वादौ स्वयमेव स्फूर्ति। श्री कृष्ण एक वस्तु एक ही है, नाम और चिंतामणि स्वरूप श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु रस विग्रह रसराज महाभाव एक ही है, रस विग्रह पूर्ण वस्तु है, पूर्ण वस्तु पूर्णतम शुद्ध है और जरातीत अभिन्नत्वात् नाम नामिन। अतः कृष्ण नामादि न भवेत् ग्राह्यमिन्द्रियैः सेवन मुखे ही जिह्वादौ स्वयमेव स्फूर्ति। सो जड़ो जिह्वा में से नाम जो उच्चारण होता है ये वास्तविक नाम नहीं है। सेवन मुखे ही जिह्वा जिह्वादौ
तमाम इंद्रियोग्राम भगवान का सेवा, गुरु विष्णु सेवा के लिए तरसते रहेगा। सेवनमुख जीवा तमाम सेंस ऑर्गन कृष्ण भजन में कृष्ण भजन करना चाहता है, अनुकूल है, तो इसी समय अतः कृष्णनामादि न भवित राज्य इंद्रियी सेवन मुखे ही जीवादो स्वयं स्मृत, ये अपने आप प्रकटित होता है। नाम और कृष्ण भक्ति एक है। नाम चिंतामणि स्वरूप, जो चिंता कर वही दे सकता। आज श्री कृष्ण चैतन्य महाभाव रस विग्रह, रसराज महाभाव रस विग्रह और पूर्ण शुद्ध और नित्य मुक्त, माने जरातीत पूर्ण शुद्ध और जरातीत नित्य मुक्त अप्राकृत अचिन्मय जड़ जीवा, ए मेटेरियल जीवा जड़ जीवा से कृष्ण नाम ग्रहण नहीं हो सकता। ये जड़ आंखों के द्वारा भगवान का रूप दर्शन नहीं हो सकता, धाम नहीं दर्शन हो सकता, सो हो ही नहीं सकता। जड़ जीवा में श्री कृष्ण नाम ग्राह्य नहीं, अर्थात समझ में नहीं आएगा। बट शुद्ध चित्त हो, जब शुद्ध चित्त देह लेकर जब जीव कृष्ण सेवो का उन्मुख हो जाता है, तब चिन्मय ओ सिनाम स्वयं इनके जीवा में उदित होता है। जड़ वस्तु नहीं है, सिनाम जड़ वस्तु नहीं है, फिर भी बद्ध अवस्था में नाम नहीं होता, नाम स्वयं या जीवा में अवतीर्ण हो जाता है। चिन्मय वस्तु एरूप स्वतंत्र कृपा स मथुरा मंडल भास भगवान नाम भगवत आदि शास्त्र शोभन शुद्ध भक्तो ओ श्री मूर्ति, ये पांच अलौकिक पदार्थों एलो का संग होने से भाव और श्री कृष्ण भावो श्री कृष्ण सहसा उदित हो, अचानक उदित हो जाता है। इसमें सो तमाम इंद्रियोग्राम बद्ध जीवों का तमाम इंद्रियोग्राम जो है, बद्ध जीवों का जो तमाम इंद्रियोग्राम है सारे जड़ है। बद्ध जीवों का जितना सारे इंद्रियोग्राम है सारे जड़ है। गुरुचरण में शत प्रतिशत अनुगत्व का माध्यम गुरु वैष्णव का कृपा के द्वारा मंत्र जप करते करते और हरि कथा सुनते सुनते चिन्मय हो जाता। तन्मय हो जाता है जैसे रूप गोस्वामी पाद, जैसे सनातन गोस्वामी पाद उपदेशमृत में लिखा है, ये बृहद भागवतमृत में श्री सनातन गोस्वामी पाद बृहद भागवतमृत में लिखा है। क्या लिखा है? भले कृष्ण भक्ति सुधा पानात, देहो दैहिक विस्तृते, तेषां पांचभौतिक देहोपि सच्चिदानंद रूपता। कृष्ण भक्ति सुधा पानात देहो दैहिक विस्तृते, तेषां पांचभौतिक देहोपि सच्चिदानंद रूपता। कृष्ण भक्ति रस का पान करते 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 कृष्ण भक्ति सुधा पानक अपना शरीर और शरीर संबंधित सब वस्तु फीका पड़ जाता है, देहो दोही को विस्तृत भूल जाता है। तेषाम एलो का लिए
पांच भौतिक शरीर बाहरी दृष्टि में दिखाई पड़ता, लेकिन पांच भौतिक देह भी इसका सच्चिद आनंदमयता विद्यमान है। भगवान सच्चिद आनंदमय, शुद्ध भक्त भी सच्चिद आनंदमय हो जाता है, ये स्वाभाविक है, ये स्वाभाविक है, इसमें कोई रुकावट नहीं है। अतः कृष्ण नामादि न भवेत गज। जितना सारे सेंस ऑर्गन है, ध्यान दे इस बात पर, जितना सारे हमारा सेंस ऑर्गन है, इंद्रियां, ये इंद्रियां मन के द्वारा परिचालित है। यदि अगर मन माइंड एब्सेंट रहे, यदि अगर माइंड मन एब्सेंट रहे, तो ये इंद्रियोग्राम के द्वारा क्रियाकर्म गिनती में नहीं आएगा, क्योंकि माइंड माइंड के द्वारा माइंड सबसे बड़ा चीज है, तमाम इंद्रियोग्राम मन के द्वारा नियंत्रित है। अगर मन ही नहीं है तो इंद्रियोग्राम क्या करें, क्या करेगा, कुछ कर लेगा क्या? तो इंद्रियोग्राम का क्रियाक्रम सब माइंड के द्वारा नियंत्रित है। दैट माइंड इज अ बॉस, एर मन जो है वो हमारा पूर्व संस्कार का अनुसार गठित है। मेरा जो मन है वो क्या है, सूक्ष्म देहों का अंदर रहता है, मन बुद्धि चित्तो अहंकार। तो मन का जो अभी का हालत है, ये मन क्या है, बोले ये मन हमारा पूर्व पूर्व जन्म का संस्कार का रिजल्ट है। जब भी आत्मा वस्तु भगवान का साथ, परमात्मा का साथ, मन का, बुद्धि का, शरीर का, रुपया पैसा का, किसी का कोई संबंध नहीं है, लेकिन है, क्योंकि मायादेवी का प्रभाव से जीवात्मा के ऊपर एक जो प्रभाव गिरा है मायादेवी का, इसी मुताबिक ये भूतों का माफिक काम करते हैं। पिशाची पाइले जो था मति छन्न होय, मायाबद्ध जीवर होय, सेई भाव उदय। अब अगले सप्ताह हम इस विषय पर और चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। आज यहां तक चर्चा को सीमित रखे उपाय भी नहीं है। महत्सेवादारो माहू विमुक्ते स्तोमोदारम जशितम संगी संगम महांतस्ते समचित्ता प्रसन्ता बीमन्नवहो श्रुहिदो साधो बुजे। वांछा कल्पतरु के बासिंद पतितानं पावने वैष्णवभ्यो नमो।